नमस्कार दोस्तों, हमारे छोटे से ब्लॉग में आपका स्वागत है। भाई सुबह ही जल्दी उठने के बाद भाई मैं चल दी अपनी दुकान खोलने भाई, क्योंकि आज मुझे लगाना था खेत में पानी भाई मैं चल दी अपने खेत में पानी लगाने के लिए। तो हेलो गाइस, हमारी भिंडी जो होगी सींचने लायक हुई भाई, ये देख लीजिए। अब लगाना है इसमें पानी भाई। तो गाइस पाइप फैला दिया है, बस मोटर चालू करनी है भाई। मोटर चालू हो गई है भाई, अब पानी जाने लग गया भाई। पानी बहुत धीमे आ रहा है पानी। यही सींचना था भाई, मैं भिंडी पूरी सींचनी थी भाई। देख भाई, कल पास ओस डाल दिए हैं, एकदम मस्त बना दिए भाई। कीड़े जो लगे थे कीड़े भी हट जाएंगे। देखो कितना लड्डू देता है भाई। तो भाई ये भाई तो भाई 3 दिख रहा हूँ नहीं। क्या किसमें इसी में बर बुर रही है। बर नहीं रही है वो, देख ले सब्जी कब का धरी है, देख ले पकी कि नहीं। बर रही है काम। देखो भाई मौसम बहुत तगड़ा भाई। ये देखें कुछ लोग वहाँ बैठे हुए हैं, हवा का मजा नज़ारा ले रहे हैं भाई। अर्पित के में दोस्तों पापा भाई, हवा देख रहे कितनी तेज चल रही है भाई। थोड़ा साफ सफाई हो रही है भाई। और ये देखिए भाई, हवा बहुत तेज चल रही है पर भाई बने रहिए भाई। नहीं बैठेंगे भाई, देखिए दुकान भरा नहीं है, वैसे खाली है। उधर मम्मी की बात सारी वीडियो बन रहा है। ये है मम्मी की रिपोर्ट। पेटवा तोहार कैसे हो? टट्टी वट्टी ठीक हो रही है? लैट्रिन की रास्ता बहुत दर्द कर रहा है। टट्टी कड़ी हो रही है अभी? नहीं कड़ी तो नहीं हो रही, लेकिन चाहे 1 रोटी खाओ चाहे 2 रोटी खाओ, 1 रोटी 2 रोटी के आगे खा नहीं पाते, तो खा लो तो जैसे लैट्रिन लगी हुई है। भैया टीका लगा हुआ यार। हाँ भाई, हाँ भाई। बैठेंगे भैया दौड़ता है, ऐसे नहीं दौड़ता है। लेके मेरा 2 सर की 45 किलो का, और मैं अपना वजन देखता हूँ इससे। और मैं हूँ 60 किलो 400। 20 रुपया किलो, 20 रुपया किलो, 20 रुपया किलो। अरे जो हमें दिखाओ
मैं 200 रुपये ले रहा सेब, छोटी सेब, ये देख सकते भाई। कितने में देता है वो? कितने में देता है? 20 रुपया किलो, 20 रुपया किलो, 20 रुपया किलो भिंडी। गेहूँ पिसा के आ गए हैं घर पे भाई। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग में भाई। मुँह धो के मैं भी रेडी हो चुका हूँ, कहीं जाना है घूमने के लिए। तो मिलेंगे अपने अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। थैंक यू फॉर वॉच।